अगर आप क्लच प्लेटें डालते हैं तो फ्रेंड्स जीबीटी गियर ज़रूर डालें। इसके दांत कट जाते हैं। मैं आपको आज वीडियो में इसके दांत दिखा देता हूँ कैसे कट जाते हैं फ्रेंड्स। ये देखो, ये इसके दांत कट चुके हैं। और इसकी घाय घाय की आवाज़ बिल्कुल बंद करें और इंजन को साइलेंट करें फ्रेंड्स। ये देखो, मैं नमक डाल रहा हूँ। और इसी वजह से हमारी बाइक में प्रॉब्लम आ चुकी थी। हमने क्लच प्लेट डाल दी थी फ्रेंड्स, फिर भी हमारी गाड़ी में साइलेंट नहीं हुई थी। स्प्लेंडर प्लस बाइक है हमारी, तो उसमें गाय गाय की आवाज़ बंद नहीं हुई थी। और जीबीटी गियर डाले, इंजन की आवाज़ साइलेंट करें फ्रेंड्स।